हेलो फ्रेंड्स, मोनिका की रसोई में फिर से आपका स्वागत है कुछ नई रेसिपी के साथ। मैं आपके लिए लेकर आई बिल्कुल खिले खिले बिल्कुल नमकीन चावल की रेसिपी। मैंने ली है सोयाबीन, मटर, कुछ वेजिटेबल ली हैं जो घर पर रखी हुई हैं वही मैंने ली हैं। आप भी कुछ भी डाल सकते हो इसमें। अब बनाने के लिए मैंने कुकर रख लिया है गैस पर। आप कढ़ाई या कुकर में किस तरीके के बर्तन में बना सकते हो, मैं कुकर में बनाऊँगी जो ईजिली बन जाएंगे। अब ऑयल डालने के बाद मैंने इसमें जीरा ऐड किया हुआ है। कुछ मैं सोया चंक्स मैंने भिगोकर पहले से ही ले लिए थे। अब अच्छी तरह इनको डाल देंगे, थोड़ा सा फ्राई करेंगे बिल्कुल इनको भी इस तरीके से, बिल्कुल लो मीडियम गैस पर ही फ्राई करना। अब इसमें मैं टमाटर ऐड करूँगी। बिल्कुल थोड़ा सा मुलायम होने के बाद इनको इसमें जो हम मसाले डालेंगे आपको दिखाते रहेंगे। अब इसमें थोड़ी सी चिल्ली डालेंगे हरी वाली, बिल्कुल इस तरीके से चॉप करके मैंने डाल लिया है। अब डालना चाहते हो तो आप डाल सकते हो, नहीं स्किप कर सकते हो चिल्ली को, अब वैसे डाल सकते हो। अब इसको बिल्कुल मैंने थोड़ा सा मिला लिया है इस तरीके से। अब इसमें मैं फ्रोज़न मटर डाला है, इस जगह पर आप वैसी मटर भी आती तो वो डाल सकते हो। मैं फ्रोज़न मटर डाला है मैंने इसमें, सिर्फ इस तरीके से धोकर मैंने डाल दिया है, पहले वॉश कर लिया था मैंने सारी चीज़ों को। अब इस तरीके से मैंने थोड़े प्याज और आलू मैंने बिल्कुल बिल्कुल मोटे मोटे कटिंग करे हुए डाले हैं। इस तरीके से डालना है बिल्कुल, थोड़ा सा इनको भी इस तरीके से मिला लेंगे एक बार। अब इसमें मिलाने के बाद इसमें मैं मसाले ऐड करूँगी, जो बेसिक मसाले जो हम डेली यूज़ की रूटीन में यूज़ करते हैं, जैसे हल्दी पाउडर हो गया, नमक हो गया। इस तरीके से मसाले ऐड करेंगे। थोड़ी सी चिली डाला मैंने रेड वाली, इस तरीके से मैंने मसाले ऐड किए हुए हैं इसमें। अब जो बेसिक मसाला है इस तरीके से डालना चाहते हो डाल सकते हैं, नहीं पेस्ट के रूप में भी आप मसाले ऐड कर सकते हैं। अब इस तरीके से मिलाकर बिल्कुल इसमें मैं चावल डाल दूँगी। ये बासमती राइस है जो मैंने लिए हैं। आप इस जगह पर जो भी खाना पसंद करते हो उस तरीके के चावल ले लेना है। इसको थोड़ा सा मिलाएंगे बिल्कुल इस तरीके से, बगैर पानी डाले थोड़ा मिलाकर पहले रख लेंगे। अब इसमें मैं 2 गिलास पानी ऐड करूँगी। मैंने 1 गिलास मैंने इसमें राइस लिया था, आप उसके अकॉर्डिंग बनाना, जिस अकॉर्डिंग आप चावल बना रहे हो उसके अकॉर्डिंग। जैसे आपने 1 कटोरी चावल लिया तो 2 कटोरी पानी ऐड कर लेना है। मैंने इस जगह पर 1 गिलास चावल लिया था, 2 गिलास मैंने पानी ऐड कर दिया है इस तरीके से। अब इसमें एक विसल लगवाएंगे इस तरीके से। विसल लगवाने के बाद हमारे चावल इस तरीके से बनकर ये तैयार हो गए हैं, बिल्कुल खिले खिले चावल बने हैं। इसमें मैंने जो वेज डाले हैं, जैसे इसमें मैंने जैसे सोया चंक्स डाले हैं, मटर डाला है इसमें, जैसे मैंने डाले इस तरीके से मैंने डाल दिए वेजिटेबल। इस जगह पर आप कोई भी मनचावा आप डाल सकते हैं, वेजिटेबल या पनीर वगैरह कुछ भी इसमें ऐड कर लेना। इस तरीके से हमारे चावल बनकर तैयार हो जाते हैं। इसमें मैंने लगा दिया थोड़ा सा घी या बटर, कुछ भी लगा सकते हो। अब साथ में है दही। हमारे नमकीन चावल इस तरीके से बनकर हमारे तैयार हो गए हैं। कैसी लगी मेरी रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताओ। ज़्यादा वीडियो को शेयर और लाइक किया करो।